आपको खाना खाने का नियम ही नहीं पता। आपको खाने को बिल्कुल चबा चबा के अच्छे से खाना है, मानो कि आप खाना खा नहीं रहे हो, खाने को पी रहे हो। ये गया चावल, ये गया दाल, ये गया सब्जी और ये गया भुजिया। साला अब तो खाने का टेंशन ही नहीं है। क्या बात है सर, क्या बात है सर।